अस्सलामुअलैकुम सामीन मोहतरम, देख सकते हैं कि खौफनाक तूफान मक्का की सरजमीन पर आया। दिल दहला देने वाले मनाजिर हैं। हवा बंदों को उड़ा के फेंक रही है, चीज़ों को उड़ा रही है। इससे पहले कभी भी ऐसा मक्का पाक की सरजमीन पर ऐसा तूफान नहीं आया। और मक्का टावर के ऊपर जो बिजली गिर रही है, इससे पता चल रहा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी है इस ज़मीन पर, जिस ज़मीन से दीन चला है। आइए ये मनाजिर देखें और उसके बाद बात करते हैं। ये मनाजिर आपने देखे कि हर तरफ चीज़ें बिखर रही हैं। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी का इजहार है कि ये वो सरज़मीन है जहाँ से दीन चला है। आज इस ज़मीन पर सिनेमा चल रही है, नाच गाने हो रहे हैं, हर तरफ बुराई फैलाई जा रही है। यहाँ पर औरतों की इजाज़त दे दी गई है कि वो ड्राइविंग करें, हालांकि इससे पहले ऐसा कोई काम नहीं था, जिसकी वजह से इस सरज़मीन पाक पर एक ऐसा तूफ़ान आ गया अचानक से। इससे पहले ये देख सकते हैं मनाजिर कि ये सऊदी अरब के मनाजिर हैं कि यहाँ आज ये काम हो रहा है, नाच गाने हो रहे हैं और हर तरफ बुराई फैलाई जा रही है। तो ये उसका नतीजा है कि अल्लाह ने कई घंटों मूसलाधार बारिश होती रही
और ये ख़तरनाक मनाज़िर रिकॉर्ड होते रहे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस सरज़मीन पाक को इन बुरे लोगों से महफूज फरमाए। वस्सलामु अलैकुम।